मध्य प्रदेश में विवादित कफ सिरप कोल्ड ड्रिप पर लगाया गया बैन, सीएम मोहन यादव ने दी जानकारी। राजस्थान सरकार का केएसएस फार्मा पर बड़ा एक्शन, केएसएस फार्मा की सभी 19 दवाओं पर रोक लगा दी गई। कफ सिरप से बच्चों की मौत के बाद केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने जारी की एडवाइजरी, 2 साल से कम के बच्चों को खांसी की दवा न देने की सलाह। राजस्थान के सीकर में कफ सिरप से बच्चे की मौत केस में एक्शन, प्रतिबंधित दवा देने पर डॉक्टर पालक और फार्मासिस्ट पप्पू सोनी निलंबित हुए। एमपी में कफ सिरप से 9 बच्चों की मौत के बाद हड़कंप मच गया, सरकार ने कफ सिरप के पूरे 2 बैच पर लगा दिया रोक। स्वस्थ नारी सशक्त परिवार अभियान के तहत देश भर में कई 6 करोड़ 50 लाख महिलाओं की हेल्थ जांच, स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा ने एक्स पर पोस्ट कर दी जानकारी। स्वस्थ नारी सशक्त परिवार के तहत 6.5 करोड़ महिलाओं की जांच हुई। जेपी नड्डा ने बताया कि देश भर में 6.5 करोड़ महिलाओं के हेल्थ जांच की गई है। पीएम मोदी ने बिहार के युवाओं के साथ किया वर्चुअल संवाद, कहा कौशल विकास से ही विकसित भारत बनेगा। समाजवादी पार्टी की 14 सदस्यीय डेलीगेशन को नहीं मिली बरेली जाने की इजाजत, नेता प्रतिपक्ष माता प्रसाद के नेतृत्व में बरेली जा रहा था प्रतिनिधिमंडल। बरेली जाने से पहले संभल के समाजवादी पार्टी के सांसद जियाउर रहमान बर्क को किया गया नजरबंद, प्रशासन ने डेलीगेशन को बरेली जाने की नहीं दी इजाजत। गाजीपुर प्रशासन ने समाजवादी पार्टी के सांसद हरेन मलिक को बरेली जाने से रोका, प्रशासन ने बरेली डेलीगेशन को बरेली जाने की इजाजत नहीं दी। यूपी के मुजफ्फरनगर में एक लड़के के आई लव मोहम्मद की विवादास्पद वीडियो पर केस दर्ज, लड़के की तलाश में पुलिस। बिहार के गोपालगंज में लगातार हो रही बारिश से बिगड़े हालात, सदर अस्पताल के इमरजेंसी वार्ड में भारी भरा है बारिश का पानी। बिहार के गोपालगंज में मूसलाधार बारिश से मुसीबत, आकाशीय बिजली गिरने से एक मजदूर की मौत हुई। बिहार के पूर्व चंपारण में मूसलाधार बारिश, जगह जगह जल जमाव से लोगों की बड़ी मुश्किलें। बिहार के छपरा में लगातार बारिश से बिगड़े हालात, 12 घंटे से भारी बारिश की वजह से शहर में जलभराव। छत्तीसगढ़ के गरियाबंद में भारी बारिश से उफान पर नदियां, नदियों का जलस्तर बढ़ने से 36 गांवों का संपर्क टूटा। ओडिशा के कटक में मूर्ति विसर्जन जुलूस के दौरान झड़प, दोनों तरफ से जमकर पथराव, फेंकी गई कांच की बोतलें, डीसीपी समेत 6 घायल। पटना में शिक्षक बहाली के लिए अभ्यर्थियों का प्रदर्शन, टीआरई 4 में से पदों की संख्या में बढ़ोतरी की मांग को लेकर अभ्यर्थियों का प्रोटेस्ट। यूपी के मुजफ्फरनगर में सांड का आतंक, कई लोगों पर सांड ने हमला कर घायल किया, हमले का वीडियो सामने आया। यूपी के कुशीनगर में मूसलाधार बारिश, तेज हवा के साथ बारिश होने से लोगों की मुश्किलें बढ़ी। वाराणसी में मूसलाधार बारिश ने तोड़ा कई सालों का रिकॉर्ड, भारी बारिश की वजह से कई इलाकों में जलभराव हुआ। महाराष्ट्र के पिंपरी चिंचवड़ में लिफ्ट का दरवाजा नहीं खुलने से 12 साल के बच्चे की मौत, 3री और 4थी मंजिल के बीच फंस गई थी लिफ्ट। यूपी के शामली में जिला अस्पताल में भर्ती 2 भाइयों पर दबंगों ने लाठियां चला दी हैं, अस्पताल में बवाल से मची अफरा तफरी। यूपी के मुजफ्फरनगर में पुलिस एनकाउंटर में 1 लाख रुपए का इनामी डकैत ढेर हुआ, दोनों तरफ से 20 राउंड फायरिंग में एक दरोगा और एक सिपाही भी घायल। यूपी के बिजनौर में गन्ने के खेत में पास दिखाए तेंदुआ, सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल, दहशत में गांव वाले। इजराइल के बंधकों को छोड़ने और शांति समझौते पर वार्ता के लिए हमास तैयार, ट्रंप ने इजराइल से कहा तुरंत हमले बंद कर दे। ट्रंप ने हमास के समझौते के लिए राजी होने वाले बयान को सोशल मीडिया पर साझा किया, बयान जारी कर कहा मैं इजराइल के बंधकों को छूटते देखने के लिए बेकरार हूं। हमास इजराइल जंग में ट्रंप के शांति प्रस्तावों का पीएम मोदी ने किया स्वागत, एक्स पर लिखा बंधकों की रिहाई के संकेत एक महत्वपूर्ण कदम है। जंग को लेकर जेलेंस्की ने रूस पर कसा तंज, कहा जंग की वजह से तेल बेचने वाला अब तेल खरीद रहा है। शांति प्रस्ताव पर हमास के बयान के संयुक्त राष्ट्र महासचिव ने किया स्वागत, कहा सभी बंधकों की रिहाई के साथ ही तुरंत युद्ध विराम हो जाना चाहिए।